Hello everyone, today we are going to discuss types of clamping devices. In last lecture, we have discussed about different types of locating devices. So today we will see how clamping devices are used and we will see different types of it. Before going through this topic, we should be able to know what is clamping device, what is the concept of clamping and what are the principles required for clamping devices. So let's see the first thing. Clamping system. A clamping system must hold the workpiece firmly against the locating elements and the cutting forces developed during operation without causing damage to it. Clamping system जो चीज़ use होने वाली है workpiece को hold करने के लिए वो ऐसी होनी चाहिए कि जब भी cutting forces develop हो at the time of operation वो किसी भी तरह का damage ना करे. Speed of operation, operator fatigue and strategic positioning are consideration while designing clamping system. So ये सारी चीज़ें जो है तीन चीज़ें वो next slide में हम discuss करने ही वाले हैं. इतनी चीज़ों को consider किया जाता है. Clamping device should be incorporated into the jig or fixture. ये जो भी clamping device use किया जाता है वो jig या fixture उसकी body में लगाया जाता है. Proper clamping in a fixture directly influence the accuracy and quality of the work done and production cycle time. अगर क्लैंपिंग प्रॉपरली लगाया है, क्लैंपिंग प्रॉपरली जो जगह पे चाहिए वहीं पे लगाया है तो हम फिक्स्चर के अंदर उसका अच्छे से उसका एक्यूरेसी मिल ले पाएंगे और इसकी क्वालिटी भी हमें अच्छी मिलेगी जब हम वर्क पीस के ऊपर कुछ ना कुछ काम करेंगे. सो लेट्स सी द प्रिंसिपल्स ऑफ क्लैंपिंग. देयर आर फोर प्रिंसिपल्स ऑफ क्लैंपिंग. वन इज पोजिशन, स्ट्रेंथ, प्रोडक्टिविटी एंड ऑपरेटर फटीग. लेट्स सी कि ये चार प्रिंसिपल्स के कंसेप्ट क्या है. We will see all the principles one by one. Let us first see the position. What is the position of the clamping? Position कैसी होनी चाहिए, कैसी position होगी तो कैसा हमें benefit मिलेगा, इसके बारे में हम इस चीज़ के अंदर discuss करेंगे. Clamping system should be positioned at thick sections of the workpiece. अगर कोई workpiece को clamp करना हो तो workpiece के thicker section पे ही clamp होना चाहिए ताकि उसकी जो thinner section वाली अगर कोई जगह पे हमने उसको clamp किया है तो thinner section वाला portion जो है वो bend हो सकता है या distort हो सकता है. इसलिए जिसका part thicker रहेगा workpiece का उसी part से हम उसको clamp करेंगे. Clamping should be positioned to direct the clamping force on a strong supported part of the workpiece. ये इसका हम narration हम next slide में देखेंगे. Clamping on unsupported part bends slender workpieces affects accuracy of operation. Clamping on unsupported part. अगर unsupported parts के ऊपर हमने workpiece को clamp किया है तो उसका जो भी particular area है जहाँ पर हमने clamp किया है वो bend हो सकता है, वो हम next slide में देखेंगे वो कैसे होता है. Clamping system should not obstruct loading and unloading of the workpiece. Clamping system ऐसी होनी चाहिए कि वो loading और unloading of workpiece को obstruct ना करे. Clamping system should not obstruct the parts of cutting tool. ये cutting tool के parts को भी obstruct ना करना चाहिए. A vertical hole drill in the bent workpiece would become angular when the unclamped workpiece springs back to its original shape. इसका example यहाँ पर दिखा हुआ है कि अगर ऐसा horizontal level पे horizontal ऐसा कोई workpiece रखा हुआ है और हम उसकी एज पे क्लैम कर रहे हैं तो वो एट द टाइम ऑफ बिफोर द टाइम ऑफ ऑपरेशन वो थोड़ा बेंड हुआ हुआ दिखेगा. अगर इसके अंदर हम होल कर देंगे तो फिर जब क्लैम हटा देने के बाद जब ये फिर से अपनी ओरिजिनल पोजीशन में जब आएगा तब आपको जो यहाँ पे होल मिलेगा वो थोड़ा एंगुलर पोजिशन में होगा. सो यही लास्ट सेंटेंस का यहाँ पे डिस्क्रिप्शन यहाँ पे दिया है. ओके सो इसके बारे में बात करा था कि ये जो भी पार्ट है इसका सेंटेंस में यहाँ पे कह रहा था कि क्लैंपिंग ऑन अनसपोर्टेड पार्ट बेंड्स स्लेंडर वर्कपीसेस अफेक्ट्स एक्यूरेसी ऑफ ऑपरेशन. अनसपोर्टेड पार्ट मान लो कि ये फ्लैंज रिंग है जिसको हमें क्लैंप करना है, तो इसके ऊपर कुछ ना कुछ काम होने वाला है और इसको हमें यहाँ पे मशीन के ऊपर फिक्स करना, तो उसके लिए आप देख सकते हो कि क्लैंपिंग यहाँ पे कहाँ पे करा हुआ है. तो जहाँ पे क्लैंप करा है उसके नीचे कुछ सपोर्ट नहीं दिया हुआ है, यहाँ पे आप पहले फिगर में ये देख सकते हो. तो ये इम्प्रॉपर पोजिशन है क्लैंप की और इसमें आप देख सकते हो कि पार्ट को कैसे नीचे से सपोर्ट दिया हुआ है. सो यही चीज़ है कि हम कैसे इसको यूज़ कर रहे हैं. अगर जिस हिसाब से हम यूज़ करेंगे उस हिसाब से एक्यूरेसी मिलेगी. अगर अच्छे से यूज़ नहीं किया है प्रॉपर प्रॉपर लोकेशन एंड ऑल अदर थिंग्स तो वो हमें अच्छे से एक्यूरेसी नहीं देगा. तो यही कह रहा था इसमें कि क्लैंपिंग शुड बी पोजिशन टू डायरेक्ट द क्लैंपिंग फोर्स ऑन अ स्ट्रॉन्ग सपोर्टेड पार्ट ऑफ द वर्कपीस. स्ट्रॉन्ग सपोर्टेड पार्ट जो है यहाँ पे उसके साथ यहाँ पे इसको यहाँ पे क्लैंप किया गया है. ओके
सो पोजिशन का ये और कंसेप्ट देख लेते हैं कि क्लैंपिंग फोर्स शैल बी डायरेक्टेड टूवर्ड्स सपोर्ट लोकेटर्स. क्लैंपिंग फोर्स शैल बी डायरेक्टेड टूवर्ड्स सपोर्ट और लोकेटर. जहाँ पे हमने सपोर्ट रखा है या फिर लोकेटर रखा है, इस केस में हमने इसके प्रीवियस स्लाइड में देखा था कि यहाँ पे सपोर्ट रखा हुआ है और इसके टूवर्ड्स हमें क्लैंपिंग फोर्स अप्लाई करना है, मतलब नीचे की डायरेक्शन के साइड. तो यही चीज़ यहाँ पे कह रहा है कि क्लैंपिंग फोर्स शैल बी डायरेक्टेड टूवर्ड्स सपोर्ट. यहाँ पे सपोर्ट नहीं है पर यहाँ पे लोकेटर रखा हुआ है ये, और ये यहाँ पे बटन टाइप का लोकेटर जैसे रखा हुआ है. तो क्लैंपिंग फोर्स जो लगेगा वो टूवर्ड्स दी लोकेटर होना चाहिए, मतलब ऊपर से नीचे की साइड क्लैंपिंग फोर्स लगना चाहिए. तो ये चीज़ मेन इसमें कह रहा है. देन नेक्स्ट, क्लैंप शैल बी डायरेक्टली इन लाइन विद दिस सपोर्ट. मतलब जो भी आपका सपोर्ट है, जो भी आपका लोकेटर है, उसकी जो सेंटर लाइन होगी उसी हिसाब से क्लैंप भी ऐसा एडजस्ट करना होगा, क्लैंप ऐसा यूज करना होगा कि उसकी सेंटर लाइन भी वही लाइन में रहे. तो ये इसका मेन इंटेंशन है. देन नेक्स्ट, क्लैंपिंग फोर्स शैल बी डायरेक्टेड टूवर्ड्स सपोर्ट और लोकेटर्स. यही से सिमिलर पॉइंट है प्रीवियस स्लाइड का. इसमें आप देख सकते हो ये लोकेटर है और ये भी लोकेटर है. तो यहाँ पे क्लैंपिंग फोर्स कैसे यूज हो रहा है, ऊपर से यूज नहीं किया, यहाँ से यहाँ राइट साइड पे यूज किया. तो राइट साइड से जो लोड लगेगा वो इसके अपोजिट होगा. तो यही टूवर्ड्स दी सपोर्ट लगा रहा है, मतलब यहाँ से आप जो भी लोड लगाओगे वो टूवर्ड्स दी सपोर्ट और लोकेटर होगा. और दूसरा एक लास्ट इसमें देख लेते हैं पोजिशन का एक एग्जाम्पल. क्लैंप्स शैल अप्लाई फोर्स अगेंस्ट सपोर्टेड एरिया ऑफ वर्कपीस. जैसे प्रीवियस टाइम में कहा कि क्लैंप का जो भी फोर्स रहेगा वो अगेंस्ट दी एरिया, अगेंस्ट दी सपोर्टर होना चाहिए. तो आप देख सकते हो ये एक वर्कपीस है, सर्कुलर वर्कपीस. आपको यहाँ पे चार क्लैंप्स दिख रहे हैं, राइट. तो ये जो सर्कुलर वर्कपीस है उसको यहाँ पे कहाँ से क्लैंप किया है, ऊपर से क्लैंप किया है. और इस चीज़ में दिखा रहा है कि ये जो सर्कुलर वर्कपीस है उसको साइड से क्लैंप किया गया है. तो साइड से बेटर है कि ऊपर से क्लैंप किया वो बेटर है. हमने लोकेटर्स यहाँ पे रखे हैं, तो जैसे यहाँ पे लोकेटर्स रखे हैं, तो हमने जैसे पढ़ा था अभी अभी कि क्लैंप्स शैल अप्लाई द फोर्स टूवर्ड्स द लोकेटर. यहाँ पे लोकेटर यहाँ पे जो टूवर्ड्स द लोकेटर, मतलब ऊपर से कुछ लोड लगना चाहिए. इसमें तो ऊपर से कोई क्लैंप हो ही नहीं रहा है, इसमें ऊपर से क्लैंप हो रहा है. तो इस केस में ये गुड ऑप्शन है और ये बैड ऑप्शन है. सो दिस इज हाउ द पोजिशन प्रिंसिपल वर्क्स इन क्लैंपिंग डिवाइसेस. नाउ नेक्स्ट, स्ट्रेंथ. सो स्ट्रेंथ के बारे में देख लेते हैं. द क्लैंपिंग सिस्टम शुड बी कैपेबल टू होल्ड द वर्क पीस सिक्योरली अगेंस्ट द फेस फॉर अगेंस्ट द फोर्सेस डेवलप ड्यूरिंग ऑपरेशन. क्लैंपिंग सिस्टम ऐसी होनी चाहिए कि जब भी आप ड्रिलिंग, बोरिंग या ग्राइंडिंग कुछ ना कुछ करोगे तो उसकी वजह से जितने भी फोर्सेस लगेंगे उसको वो होल्ड कर पाए, उतना कैपेबल होना चाहिए. देन क्लैंपिंग डिवाइस शुड बी कैपेबल टू बी अनअफेक्टेड बाई द वेरिएशंस जनरेटेड ड्यूरिंग वाइब्रेशंस जनरेटेड ड्यूरिंग एन ऑपरेशन. जब भी ऑपरेशन होगा मशीन का तो उस मशीन के ऑपरेशन की वजह से वहाँ पे वाइब्रेशंस जनरेट होगी. तो वाइब्रेशंस जनरेट हो जाने की वजह से वो क्लैंपिंग या डिवाइस का जो फोर्स है वो कम नहीं हो जाना चाहिए. अगर क्लैंपिंग लूज धीरे धीरे वाइब्रेशन की वजह से लूज होने लगा तो फिर वर्कपीस मिसप्लेस हो जाएगा. तो क्लैंपिंग डिवाइस ऐसा होना चाहिए कि ये चीज़ अवॉइड करें. द क्लैंपिंग फोर्स शुड नॉट डेंट और डैमेज द वर्कपीस विद एक्सेसिव प्रेशर. क्लैंपिंग फोर्स ऐसा होना चाहिए कि उसकी वजह से वर्कपीस का पार्ट डैमेज या डेंट नहीं होना चाहिए. फॉर क्लैंपिंग वीक एंड फ्रेजाइल वर्कपीस क्लैंपिंग फोर्स शुड बी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर अ वाइडर एरिया ऑफ द वर्कपीस. फॉर क्लैंपिंग वीक एंड फ्रेजाइल वर्कपीस क्लैंपिंग फोर्स शुड बी इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड ओवर अ वाइडर एरिया ऑफ द वर्कपीस. व्हाइल क्लैंपिंग सॉफ्ट वर्कपीस क्लैंप्स शुड बी फिटेड विथ पैड्स और सॉफ्टर मटेरियल सच एज नाइलॉन और फाइबर टू प्रिवेंट डैमेज एंड डेंटिंग ऑफ द वर्कपीस. जब भी कोई सॉफ्ट मटेरियल यूज होगा जब उसके ऊपर काम होने वाला है तो उस टाइम पे हम जो क्लैंपिंग यूज़ करेंगे वो विथ पैड्स हम यूज़ करेंगे ताकि जो सॉफ्ट मटेरियल है उसकी सर्फेस खराब ना हो. क्लैंपिंग फेसिस शुड बी हार्डन बाई प्रॉपर ट्रीटमेंट्स टू मिनिमाइज द वेयरिंग आउट. क्लैंपिंग का जो भी आप मटेरियल यूज़ करो वो ऐसा होना चाहिए, वो प्रॉपरली हीट ट्रीटमेंट किया हुआ होना चाहिए जिसकी वजह से आप मल्टीपल यूज़ करो तो भी वो वेयर आउट ना हो. तो ये प्रिंसिपल था स्ट्रेंथ रिलेटेड. देन प्रोडक्टिविटी. तो प्रोडक्टिविटी कैसे इंक्रीज हो सकती है, तो क्लैंपिंग टाइम शुड बी मिनिमाइज बाय यूजिंग हैंड नॉब्स, टॉमी बार्स, नल स्क्रू, हैंड व्हील्स एंड हैंडल्स सो दैट क्लैंप कैन बी टाइटेंड और लूजन मैन्युअली विदाउट यूजिंग स्पैनर्स. मतलब क्लैंपिंग आप जो भी यूज़ करो क्लैंपिंग के लिए क्लैंपिंग डिवाइस वो ऐसा होना चाहिए कि ईजी टू यूज़ होना चाहिए. इट शुड बी ईजी टू यूज़ बाई हैंड्स. यहाँ पर साफ साफ लिखा है कि इट कैन बी टाइटन और लूजन मैनुअल विदाउट यूजिंग स्पैनर्स. मतलब स्पैनर का यूज़ ना हो फिर भी हम थोड़ा सा ही एफर्ट लगा के क्लैंपिंग के थ्रू हम वर्कपीस को टाइट कर सके. सो हैंड ऑपरेटेड क्लैंपिंग डिवाइसेज यहाँ पे बताया गया है. आपको ये यहाँ पे नट जैसा दिख रहा है, यहाँ पे आपको नल्ड नट दिख रहा है, यहाँ पे थ्रेड दिख रहा है.
hand knob, handle, knurled head, tummy bar, and other things are shown over here. So clamping time reduce करने के लिए, क्योंकि आप number of jobs बनाते हो तो उस time पर कितनी बार आप clamp करोगे, कितनी बार unclamp करोगे, तो उस time पर time कम होना चाहिए क्लैंपिंग के लिए. दैट्स वाई ऐसी चीज़ यूज़ होनी चाहिए कि उसकी वजह से हमारे वर्क, जो भी हम ऑपरेशन कर रहे हैं, जो भी हम प्रोडक्शन कर रहे हैं, उसकी प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो. ओके, देन नेक्स्ट लास्ट थिंग ऑफ द प्रिंसिपल, ऑपरेटर फिटिंग. मतलब जो भी काम कर रहा है बंदा, उसको उतना टाइट नहीं लगना चाहिए. मतलब ऐसा नहीं हो कि भाई बहुत काम लगाया, बहुत उसने लोड लगाया, बहुत एफर्ट लगाए, उसकी वजह से वो टायर हो रहा है. राइट, सो इसका मेन कंसेप्ट क्या है, ऑपरेटर फिटिंग शुड बी टेकन इनटू अकाउंट. क्लैंपिंग शुड बी ऑपरेटर फ्रेंडली. जो भी क्लैंपिंग का फोर्स लगाना है हमें, वो ऑपरेटर फ्रेंडली होना चाहिए. मतलब ऑपरेटर को ज़्यादा लोड लगाना पड़े ऐसा भी क्लैंपिंग नहीं होना चाहिए. क्लैंपिंग एंड रिलीजिंग शुड बी ईजी एंड लेस टाइम कंज्यूमिंग. इट शुड बी ईजी एंड लेस टाइम कंज्यूमिंग. मेंटेनेंस शुड बी ईजी. इफ कंसिडरेबल नंबर ऑफ क्लैंप्स आर टू बी टाइटन और लूजन रिपीटेडली, it is better to use pneumatic or hydraulic clamping which reduces operator fatigue and saves clamping time. agar maan lo ki hum number of objects banane ja rahe hain, workpiece ke upar number of operations honge aur bahut sare hum workpiece banane ja rahe hain, to us time pe agar maan lo khali ek hi operation karna hai, do holes karne hai har object ke andar, to us time pe clamp karne ke liye har time pe same hi hame load lagana hoga clamp karne ke liye. तो मैन्युअल अगर करने जाएंगे तो वहाँ पे वेरिएशन हो सकता है क्लैंपिंग का लोड लगाने में. तो उस टाइम पे बेटर है कि न्यूमेटिक और हाइड्रोलिक क्लैंपिंग यूज़ करें, जिसके अंदर हम सेट करके, वैल्यू सेट करके हर टाइम पे सिमिलर जितना चाहिए उतना क्लैंपिंग लोड लगा सके. हैंड नट्स आर मोर कन्वीनियंट फॉर द ऑपरेटर देन हेक्सागोनल नट्स बिकॉज अ स्पैनर इज नॉट रिक्वायर्ड टू टाइटन देम. हैंड नट्स ज़्यादा प्रिफरेबल रहेगा एज कम्पेयर टू हेक्सागोनल नट, बिकॉज हेक्सागोनल नट को टाइटन और लूजन करने के लिए हमें स्पैनर यूज़ करना पड़ेगा और वो टाइम भी लेगा. इसमें हमें स्पैनर यूज़ नहीं करना पड़ेगा हैंड नट्स में. ओके, सो दीज आर द फोर प्रिंसिपल्स ऑफ क्लैंपिंग डिवाइसेस. इन नेक्स्ट स्लाइड्स वी विल सी डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्लैंप. सो लेट्स सी वन बाय वन ऑल द क्लैंप्स. सो फर्स्ट क्लैंप है स्ट्रैप क्लैंप. टाइप्स ऑफ क्लैंप में फर्स्ट है स्ट्रैप क्लैंप. उसकी फिगर यहाँ पे दिखाई है. बिफोर सीइंग द फिगर वी विल सी द डिस्क्रिप्शन. इट इज़ वेरी सिंपल एंड रिलायबल क्लैंपिंग डिवाइस. द क्लैंपिंग फोर्स इज अप्लाइड बाय स्प्रिंग लोडेड नट. क्लैंपिंग फोर्स इज अप्लाइड बाय स्प्रिंग लोडेड नट. आपको यहाँ पे स्प्रिंग दिख रही है और ये स्प्रिंग लोडेड यहाँ पे नट लगाया हुआ है. द क्लैंप्स आर टाइटन बाय रोटेटिंग अ हेक्सागोनल नट ऑन अ क्लैंपिंग स्क्रू. द क्लैंप यहाँ पे वर्कपीस रखा हुआ है और ये क्लैंपिंग का प्लेट है. तो ये क्लैंप कैसा टाइट किया जाएगा, जब भी यहाँ से ऊपर से नट टाइट किया जाएगा तो नीचे डाउनवर्ड डायरेक्शन में ट्रैवल करेगा और वैसे वैसे ये वर्कपीस टाइट होता जाएगा. वन एंड ऑफ क्लैंप प्रेसिस अगेंस्ट द वर्कपीस एंड द अदर एंड ऑफ द हील पिन. वन एंड मतलब ये प्रेसिस अगेंस्ट द वर्कपीस एंड अदर एंड ऑन द हील पिन, मतलब यहाँ पे होगा. द टो दैट मीन्स द दिस पोर्शन, दैट मीन्स क्लैंपिंग फेस ऑफ द क्लैंप इज कर्व्ड एंड द प्रेशर फेस ऑफ द हील पिन इज मेड स्फेरिकल टू टेक केयर ऑफ एनी वेरिएशन इन द वर्कपीस. अगर ये वर्कपीस की जगह पर कोई दूसरा साइज का वर्कपीस आएगा तो उस टाइम पे हमें यहाँ पे स्फेरिकल फेस मदद करेगी इस चीज़ को टाइट करने के लिए. स्फेरिकल वॉशर्स परमिट्स द क्लैंप टू टिल्ट विथ रिस्पेक्ट टू द स्क्रू एंड द नट. स्फेरिकल वॉशर यहाँ पे दिखा हुआ है तो इसका सेकंड पोजीशन इसकी यहाँ पे दिखाई हुई है. यहाँ पे डॉटेड लाइन आपको दिख रही है कि जब भी आपको यही पोजीशन में रख के इसको थोड़ा सा टिल्ट करवाना हो तो उस टाइम पे स्फेरिकल वॉशर काम लगेगा. स्फेरिकल वॉशर खुद भी टिल्ट हो जाएगा थोड़ा, तो इसको थोड़ा लीवरेज मिलेगा तो फिर ये ऊपर जाएगा और फिर यही पोजीशन में रख के हम इसको ऊपर से टाइट कर सकते हैं. तो ये स्फेरिकल वॉशर का भी एक एडवांटेज है. द हील पिन एंगेजेस द क्लैंप प्लेट टू प्रिवेंट इट फ्रॉम रोटेटिंग ड्यूरिंग क्लैंपिंग. जब भी हम क्लैंपिंग कर रहे हैं तो हील पिन का काम यह है कि ये चीज़ विथ रिस्पेक्ट टू दिस पर्टिकुलर पॉइंट रोटेट ना हो जाए. अगर रोटेट हो जाएगा तो ये चीज़ की जो पोजीशन है वो यहाँ से खिसके ऐसे हो जाएगी. राइट, उसका उसके लिए टॉप व्यू देखना जरूरी है, पर यहाँ पे टॉप व्यू नहीं है राइट नाउ. सो इसको समझने के लिए टॉप व्यू में अगर इसको आप एज्यूम करो तो जब भी आप इसको टाइट करो तब विथ रिस्पेक्ट टू दिस हील पिन ये चीज़ रोटेट ना हो जाए, ऑसिलेट ना हो जाए, उसके लिए हील पिन यहाँ पे दी हुई है. तो ये है बेसिक स्ट्रैप क्लैंप. देन नेक्स्ट रिट्रैक्टेबल स्ट्रैप क्लैंप. मतलब ऐसा स्ट्रैप क्लैंप कि जिसके अंदर स्लॉट दिया हुआ है ताकि हम प्लेट को मूव करवा सकें. तो
When clamps fall in the path of loading and unloading, they are made slotted to permit linear withdrawal. जब भी लोडिंग और अनलोडिंग में ये जब क्लैंप आपको जब इंटरफेयर करेगा तो उस टाइम पे ये जो क्लैंप है उसको अंडर स्लॉट बना दिया जाएगा. द क्लैंप इज रिट्रैक्टेड टू द पोजिशन शोन बाई चेन डॉटेड लाइन ड्यूरिंग लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ द वर्कपीस. यहाँ पे आपको डॉटेड लाइन दिखाई हुई है, रिट्रैक्टेड पोजिशन दिखाई हुई है. यू कैन सी द स्लॉट ओवर हियर, द वन स्लॉट इज मेड ओवर हियर, द लॉन्गर स्लॉट यू कैन सी ओवर हियर, राइट. तो इसमें क्या होगा, अगर वर्कपीस को या लोडिंग और अनलोडिंग करने के टाइम पे अगर ये चीज़ यहाँ पे इंटरफियर कर रही है, ऑब्स्ट्रक्ट कर रही है, तो उस टाइम पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे टाई इसको लूज करेंगे और ये प्लेट को यहाँ से ऐसे स्लाइड करवा देंगे, तो ये स्लॉट में से ऐसे स्लाइड हो जाएगी. जितना जहाँ तक का स्लॉट होगा अकॉर्डिंग टू डेट अप टू दिस लिमिट वो स्लाइड होगा. तो इसकी सेकंड पोजीशन यहाँ पे दिखाई गई है. जब भी वर्कपीस को लोड करना हो तो दूसरा वर्कपीस यहाँ पे रख देंगे, फिर ये जो यहाँ पे पोजीशन है उसको स्लाइड करवा देंगे तो वो आगे आ जाएगा. जैसे आगे हो जाएगा फिर यहाँ पे इसको टाइट कर देंगे तो यहाँ पे वर्कपीस टाइट हो जाएगा. स्लॉटेड क्लैंप प्लेट इज मेड सच डैट दी वर्कपीस कैन बी रिलीज विदाउट क्लैंप रोटेशन. इसका यही एडवांटेज है कि हम इस यहाँ पे जो हील पिन रखी हुई है उसके थ्रू हम यहाँ पे इसको रोटेट नहीं करवाए, ऑसिलेट नहीं करवाए, फिर भी इस हम वर्कपीस को यहाँ पे रिलीज कर सकते हैं. हम यहाँ पे इसको वर्कपीस को रिलीज कर ओके अब समझते हैं कि ये करता क्या है. एग्जैक्ट मान लो कि एक वर्कपीस यहाँ पे रखा है. वर्कपीस रखने के बाद क्या होगा, यहाँ पे इस नट को टाइट किया जाएगा तो ये यहाँ पे जो स्प्रिंग है वो स्प्रिंग कंप्रेस होगी, धीरे धीरे ये नीचे आएगा, फिर ये वर्कपीस टाइट हो जाएगा. अब जब भी वर्कपीस को निकालना है तो हम इसको लूज करेंगे तो ये धीरे धीरे ऊपर जाएगा, फिर वर्कपीस को निकाल देंगे. अगर अब दूसरा वर्कपीस रखना है और लोडिंग के टाइम पे हमें प्रॉब्लम हो रहा है तो हम क्या करेंगे, इसका जो लूजन किया हुआ जो ये क्लैंप प्लेट है उसको हम खिसका के पीछे की ओर ले लाएंगे तो ये स्लाइड हो जाएगा और यहाँ पे सेकंड पोजीशन पे आ जाएगा, तो हम वर्कपीस को आगे तक ले जा सकते हैं. फिर वर्कपीस रख लेने के बाद इसको फिर से आप लेफ्ट डायरेक्शन में मूव करो, यहाँ पे ये चीज़ टच हो जाएगी, फिर इसको टाइट करो, फिर से नीचे आ जाएगा. तो ये काम होता है रिट्रैक्टेबल स्ट्रैप क्लैंप का. एडजस्टेबल हील पिन इज यूज वेयर वर्कपीस हाइट इज लाइकली टू वेरी मोर कंसिडरेबली. अगर वर्कपीस की हाइट वेरी हो रही है, अगर नंबर ऑफ वर्कपीसेस आप बनाने जा रहे हो और कोई कोई टाइम पे वर्कपीस थोड़ा इसके जगह से इसकी कंपेरिजन में थोड़ी बड़ी हाइट वाला आ गया तो हम इसको यहाँ से लूज करके इसकी हाइट भी बढ़ा सकते हैं. तो ये मेन इसका एडवांटेज ये है कि लोडिंग एंड अनलोडिंग के टाइम पे अगर वर्कपीस क्लैंप को अगर इंटरफेयर कर रहा है तो उस टाइम पे रिट्रैक्टेबल स्ट्रैप क्लैंप यूज़ हो सकता है. देन नेक्स्ट हिंज क्लैंप. नाम पे से पता चल रहा है कि यहाँ पे कोई हिंज पॉइंट को यूज़ किया होगा. यू कैन सी दिस काइंड ऑफ क्लैंप इज हियर. हिंज क्लैंप प्रोवाइड्स रैपिड क्लियरेंस ऑफ द पैसेज फॉर लोडिंग एंड अनलोडिंग. लोडिंग और अनलोडिंग के लिए वो बहुत ही अच्छा सा क्लियरेंस आपको प्रोवाइड करेगा. इट इज़ क्लैंप विथ स्विंगिंग आई बोल्ट. यहाँ पे दिख रहा है आपको स्विंगिंग आई बोल्ट के थ्रू वो क्लैंप होगा. द क्लैंप हैज ओपन स्लॉट थ्रू विच द आई बोल्ट कैन बी स्वंग इन टू पोजिशन. ये जो पर्टिकुलर प्लेट है उसको यहाँ पे क्लैंप बोला गया है. ये क्लैंप में यहाँ पे एक छोटा सा स्लॉट होगा जो हमें यहाँ से नहीं दिख रहा है, पर टॉप व्यू में से देखोगे तो आपको इस जगह पे कुछ ना कुछ यहाँ पे स्लॉट दिया होगा. टाइटनिंग ऑफ द हेक्सागोनल नट क्लैंप्स द वर्कपीस. मतलब मान लो कि कोई वर्कपीस के काम कर रहा है तो वर्कपीस को पहले रख दिया जाएगा, फिर इस क्लैंप जो प्लेट है उसको नीचे ट्रैवल करवाया जाएगा तो ये यहाँ पे टच हो जाएगा, फिर इस चीज़ को आई बोल्ट को यहाँ से यहाँ पे फिक्स करवा दिया जाएगा तो ये पोजीशन में आ जाएगा. इसके अंदर यहाँ पे कोई ना कोई स्लॉट बना होगा तो उसकी वजह से ये चीज़ अंदर चली जाएगी, फिर इसको टाइट कर दिया जाएगा और इस चीज़ को ऊपर से टाइट कर दिया जाएगा तो यहाँ पे वर्कपीस क्लैंप हो जाएगा. तो टाइटनिंग ऑफ द हेक्सागोनल नट क्लैंप्स द वर्कपीस. टाइटनिंग ऑफ द हेक्सागोनल नट क्लैंप्स द वर्कपीस. For loading and unloading the workpiece, the hexagonal nut is loosened half a turn and the eye bolt is swung out of the open slot. ये जो eye bolt है वो इसमें से बाहर निकाल दिया जाएगा तो फिर प्लेट खुलेगी. पहले मैं टाई इसको मान लो कि ऑपरेशन हो गया वर्कपीस के ऊपर, फिर उसके बाद यहाँ पे इसको लूज करना है तो ये लूज हो जाएगा तो वर्कपीस यहाँ से थोड़ा फ्री हो जाएगा, फिर इस प्लेट को ओपन करने के लिए ये हिंज आई बोल्ट जो है उसको लूज करना पड़ेगा. तो हिंज आई बोल्ट जैसे लूज हो जाएगा तो ये प्लेट रिलीज हो जाएगी, फिर इसको यहाँ से पिवट जो इसका पोर्शन है उसको यहाँ से ऐसे इसको ट्रैवल करवा दिया जाएगा और फिर इस प्लेट को खोल दिया जाएगा. तो ऐसे ही काम करता है हिंज क्लैंप. देन नेक्स्ट सी क्लैंप. आप लोगों ने बहुत सारी जगहों पे ऐसा सी वॉशर देखा भी होगा. यू कैन सी सी वॉशर ओवर हियर और कैप्टिव सी वॉशर आप देख सकते हो. इट इज़ अ स्ट्रैप क्लैंप विथ एन ओपन स्लॉट. एक तरह का स्ट्रैप क्लैंप है ओपन स्लॉट के साथ. इट इज सिंपल एंड क्विक इन ऑपरेशन. द स्लॉट परमिट्स क्विक रिमूवल ऑफ सी वॉशर आफ्टर अ स्लाइट लूजिंग ऑफ द हेक्सागोनल. अगर कोई जॉब को फिक्स कर रहा है तो या मान लो कि ये वर्कपीस है तो वर्कपीस को इसके ऊपर मतलब कोई भी सर्कुलर
पार्ट है जो सर्कुलर वर्कपीस को यहाँ पे लगा दिया, फिर उसके ऊपर ये सी वॉशर लगा दिया, फिर उसके ऊपर यहाँ पे नट लगा दिया। तो द पिवट शोल्डर स्क्रू मेक्स द सी वॉशर कैप्टिव। यहाँ पे ऐसा कोई वॉशर बताया हुआ है कैप्टिव सी वॉशर, मतलब ये चीज़ फिक्स की होगी जिग बॉडी के अंदर। इसका आप फिगर यहाँ पे देख सकते हो, यू कैन सी द साइड ऑफ दिस। यहाँ पे कैप्टिव सी वॉशर लगा हुआ है, ये रिटेनिंग स्क्रू है जो जिग बॉडी के अंदर लगाया हुआ है, ये हमारा वर्क पीस है। इसको अगर हमें क्लैंप करना है तो सी वॉशर को इस यहाँ से रोटेट किया होगा, यहाँ से रोटेट करके राइट साइड ले जाएंगे तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको रोटेट करवाएंगे तो ये यहाँ पे नट के अंदर चला जाएगा। फिर नट को टाइट करोगे तो आपका वर्क पीस क्लैंप हो जाएगा। जब भी इसको लूज़ करना हो तो ये नट को आप लूज़ करो, फिर ये सी वॉशर को निकालो, स्विंग टू रिलीज़ यहाँ पे लिखा हुआ है, स्विंग करना है रिलीज करने के लिए, तो ये स्विंग करोगे तो ये रिलीज हो जाएगा, फिर वर्कपीस को आप निकाल सकते हो। द सी वॉशर इज ऑफन चेंज टू द फिक्स्चर और पिवोटेड अराउंड अ शोल्डर स्क्रू टू प्रिवेंट इट्स लॉस। कभी कभी ये जो सी वॉशर लगाया हुआ है वो हम निकाल के अगर साइड पे रखा है तो कभी कभी इसका मिसप्लेस होने का भी चांस होता है, तो उस चीज़ के लिए यहाँ पे सी वॉशर को चेन के साथ लगा दिया जाता है ताकि वो मशीन के साथ जुड़ा रहे, उससे निकले ना, तो हम कभी कभी इसको लॉस ना हो जाए इसके लिए भी इस चीज़ को यूज़ किया जाता है, सी वॉशर विथ चेन, जो चेन के साथ इसको फिक्स कर दिया जाता है। द टू लोड और अनलोड द वर्क पीस द लॉकिंग नट इज रोटेटेड बाई गिविंग इट अबाउट 1 टर्न। यहाँ पे आपको एक्चुअली यहाँ पे सी वॉशर दिखाया गया है, सी वॉशर और ये सी वॉशर कैप्टिव और यहाँ पे इसका रिटेनिंग स्क्रू। ओके, तो ये था सी क्लैंप का डिस्कशन। देन नेक्स्ट स्क्रू क्लैंप्स, यू कैन सी स्क्रूज आर ओवर हियर, दे आर थ्रेडेड डिवाइसेस विथ नल्ड कॉलर, दैट मीन्स ये नल्ड किया हुआ इसका कॉलर है, हैंड नॉब, एलन कीज, टमी बार और स्पैनर्स फ्लैट्स फॉर रोटेटिंग एंड टाइटनिंग द स्क्रू। यू कैन सी कि यहाँ पे एक स्क्रू क्लैंप यूज़ किया है, ये क्लैंप का प्लेट है, यहाँ पे स्क्रू क्लैंप यूज़ किया है, यहाँ पे इसका कुछ ना कुछ थ्रेडेड किए होंगे और यहाँ पे इसका जो हेड है वो आपको हेक्सागोनल नट जैसा दिख रहा है, तो जब भी इसको टाइट और लूज करना हो तो हमें स्पैनर यूज करना पड़ेगा। दैट्स व्हाई इट इज मोर टाइम कंज्यूमिंग एंड मोर एफर्ट्स आर रिक्वायर्ड, दे आर यूज फॉर लाइट क्लैंपिंग। अगर जब भी कोई वर्कपीस ऐसा हो जो लाइट क्लैंपिंग के लिए यूज होने वाला है तो उस टाइम पे ये सिंपल सा स्क्रू क्लैंप यूज होगा। देन नेक्स्ट स्विंगिंग क्लैंप, नाम पर से पता चल रहा है कि ये जो क्लैंप है वो कोई भी एक पर्टिकुलर पॉइंट से स्विंग करता रहेगा। दिस क्लैंप्स आर स्वंग टू द पोजिशन, फिगर डिपिक्स द स्विंगिंग क्लैंप पिवोटेड अबाउ द शोल्डर स्क्रू। यू कैन सी दिस पर्टिकुलर क्लैंप इज पिवोटेड अबाउट दी शोल्डर स्क्रू। तो इसका सिंपल सा ही ये एग्जाम्पल है, मान लो कि वर्कपीस यहाँ पे रखा हुआ है तो इसको ऊपर से टाइट कर दिया जाएगा, फिर इसके ऊपर वर्कपीस के ऊपर कुछ ना कुछ काम होगा, ड्रिलिंग और एनीथिंग, तो जब भी वर्कपीस के ऊपर काम हो जाएगा तब यहाँ पे इस चीज़ को हम लूज़ करेंगे तो ये जो भी क्लैंप करने वाला जो भी हमारा नट है, क्लैंप करने वाला जो भी हमारा स्क्रू है वो ऊपर चला जाएगा, जैसे ही ऊपर चला जाएगा तो ये लूज़ हो जाएगा, फिर हम इस चीज़ को ऐसे ऑसिलेट करवा देंगे तो ये इसकी फर्स्ट पोजीशन थी, अब इसकी ये सेकंड पोजीशन हो गई। अगर ये ऐसे इसको हमने रोटेट करवा दिया तो यहाँ पे वर्कपीस को उठाने की हमें खाली जगह मिल जाएगी, तो फिर हम वर्कपीस को अनलोड ईजिली कर सकते हैं। इसका एक्चुअल 3D फिगर यहाँ पे दिखा हुआ है, यू कैन सी द वर्कपीस इज क्लैंप बाय दिस नल हेयर्स क्यूब। जो वर्कपीस जो यूज़ होगा वो यहाँ पे इसके थ्रू क्लैंप किया जाएगा बाय दिस नल हेड स्क्रू। यू कैन सी स्क्रू ओवर, इसका क्लैंपिंग कैसे किया जाएगा और वर्कपीस कैसे क्लैंप किया जाता है वो यहाँ पे दिखा हुआ है। दिस इज द पर्टिकुलर पिवट पॉइंट, फ्रॉम दिस पर्टिकुलर क्लैंप विल बी ऑसिलेटिंग, और ये यहाँ पे स्क्रू दिया हुआ है जिसके थ्रू हम वर्कपीस को क्लैंप करेंगे। सो दिस इज द सिंपल टाइप ऑफ स्विंगिंग क्लैंप। देन नेक्स्ट इज हुक क्लैंप्स, दे आर सेम एज स्विंग क्लैंप बट स्मॉलर इन साइज। ये स्विंग क्लैंप हमने जो प्रीवियस स्लाइड में जो देखा सिमिलर उसके जैसा ही क्लैंप है पर ये थोड़ा स्मॉलर इन साइज रहेगा। दे आर यूज वेन मोर नंबर्स ऑफ स्मॉल क्लैंप्स आर टू बी यूज इंस्टेड ऑफ अ लार्ज साइज क्लैंप। जब भी हम लार्ज साइज क्लैंप की जगह पर बहुत सारे छोटे छोटे क्लैंप्स यूज करने होंगे तो उस टाइम पे ये हुक क्लैंप्स यूज होंगे। यू कैन सी इन दिस फिगर की हाउ इट इज यूज, यहाँ पे जिग बोल्ट है, जिग की बॉडी है और यहाँ पे होल में से इसको क्लैंप कर यहाँ पे हुक लगाया गया और इसको नीचे से क्लैंप किया गया और वर्कपीस यहाँ से क्लैंप हो चुका है। सिमिलर चीज़ यहाँ पे आप देख सको, ये चीज़ मशीन में ग्राउंड की जाएगी, जिग और फिक्स्चर की बॉडी में ये चीज़ फिक्स कर दी जाएगी। यहाँ पे ये वर्कपीस रखा है, जब भी आपको इसको टाइट करना यू लूज करना हो तो एलन की के थ्रू इस चीज़ का एलन स्क्रू आप लूज करो या टाइट करो, आप जैसे टाइट करोगे तो ये जो एज है वो नीचे आएगी, लूज करोगे तो ये एज ऊपर जाएगी, तो इसके थ्रू ये हुक क्लैंप्स के थ्रू हम वर्कपीस को क्लैंप या अनक्लैंप कर सकते हैं। देन नेक्स्ट इज टॉगल क्लैंप्स, टोगल क्लैंप्स जनरली छोटे छोटे वर्कपीस में अगर कोई भी काम कर रहा हो तो उस टाइम पे टोगल क्लैंप्स ज़्यादा यूज होते हैं।
सो यू कैन सी चार टाइप के टोगल क्लैंप्स है. होल्ड डाउन एक्शन के लिए टोगल क्लैंप है, पुल एक्शन के लिए टोगल क्लैंप है, स्ट्रेट लाइन एक्शन के लिए टोगल क्लैंप है और स्क्वीज एक्शन के लिए टोगल क्लैंप है. दे प्रोवाइड कंसिडरेबल डिस्टेंस फॉर लोडिंग एंड अनलोडिंग ऑफ द वर्कपीस. इसका जो भी यहाँ पे डिस्टेंस है ट्रैवल करने का वो कंसिडरेबल डिस्टेंस होगा लोडिंग और अनलोडिंग के लिए. टोगल क्लैंप्स आर प्रोवाइडेड विद क्लैंपिंग स्क्रूज टू एकोमोडेट वर्कपीस वेरिएशन. वर्कपीस का वेरिएशन को आपको एडजस्ट करने के लिए यहाँ पे क्लैंपिंग स्क्रूज दिए होंगे. यहाँ पे आपको दिख सकता है क्लैंपिंग स्क्रू यहाँ पे, तो ये आगे पीछे हम इसको क्लैंप करवा सकते हैं. ओके, सो ये चार तरह के जो भी टोगल क्लैंप है इसमें से ये टोगल क्लैंप्स के हम स्क्वीज एक्शन के थ्रू हमें पता चल जाएगा कि इसके हम अंदर ये जो दो जॉज है उसके अंदर हम वर्कपीस को डाल देंगे और वर्कपीस को डालने के बाद ये यहाँ से इसको हम टाइट करेंगे तो वर्कपीस हमारा क्लैंप हो जाएगा. अब इसको समझने के लिए हम नेक्स्ट स्लाइड में लिखेंगे कि इसका एक्चुअल ऑपरेशन कैसे यूज होगा. ये इसकी 2D फिगर है, होल्ड डाउन एक्शन, पुल एक्शन, स्क्वीज एक्शन एंड स्ट्रेट लाइन एक्शन. ये पुल एक्शन है, स्ट्रेट लाइन, चारों के यहाँ पे 2D फिगर है. ओके, तो इस स्लाइड में हम देख सकते हैं कि ये चीज कैसे यूज हो रही है. यहाँ पे यू कैन सी वर्कपीस इज क्लैंप लाइक दिस when you will pull this lever or trigger. तो यहाँ पे ये चीज आगे जाएगी और यहाँ पे वर्कपीस क्लैंप हो जाएगा. तो ये चीज है पुल एक्शन वाला. देर आफ्टर ये है डाउन वाला. डाउन एक्शन में हम कैसे वर्कपीस को क्लैंप करेंगे, यहाँ पे से पुल किया जाएगा और ये इसको क्लैंप कर देगा. फिर ये है हमने देखा था वो लेज टाइप का. इसमें आप देख सकते हो कि पुल एक्शन के थ्रू इसको आपने कैसे पुल किया है और ये यहाँ से इस डायरेक्शन में इसको फोर्स लगने वाला है, इसलिए हमने इसको यहाँ से ऐसे पुल किया हुआ है. तो ये चार टाइप के अलग अलग क्लैंप्स थे जो यहाँ पे 3D फिगर में थे, यहाँ पे 2D फिगर में है और यहाँ पे एक्चुअल में कैसे यूज हो गए वो दिखाया हुआ है. ओके, देन नेक्स्ट वेज क्लैंप. यू कैन सी द फिगर ऑफ वेज क्लैंप. वेज इज प्लेस्ड ओवर हियर, वर्कपीस इज ओवर हियर, दिस आर यूज्ड एज अ गाइड्स एंड क्लैंपिंग फोर्स इज एक्टिंग ओवर हियर. यू कैन सी द जिग इज प्लेस्ड ओवर हियर. Figure shows the operation of wedge operated clamps in which the horizontal movement of the wedge causes upward vertical clamping force on the workpiece. मतलब ये चीज़ ये कह रहा है कि यहाँ पे फिगर में जो भी दिख रहा है तो वेज जो है वो हॉरिजॉन्टल जैसे राइट और लेफ्ट साइड मूव होगा उस हिसाब से वर्कपीस क्लैंप और अनक्लैंप होगा. अगर ये जो वेज यहाँ पे दिखा रहा है वो वेज अगर मान लो कि राइट साइड ट्रैवल हो रहा है तो राइट साइड जब ट्रैवल होगा तो वर्कपीस अनक्लैंप हो जाएगा. जब वेज को हम लेफ्ट साइड ट्रैवल करवाएंगे तो लेफ्ट साइड ट्रैवल करवाने की वजह से इसके ऊपर क्लैंपिंग फोर्स लगेगा, वो अपवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, उसकी वजह से यहाँ पे वर्कपीस हमारा क्लैंप हो जाएगा. वेजेस हैविंग एंगल ऑफ 1 to 4 degree आर सेल्फ होल्डिंग टाइप एंड नॉर्मली होल्ड वर्क विदाउट एडिशनल अटैचमेंट. हमें दूसरा एडिशनल अटैचमेंट नहीं चाहिए, हमें खाली वेज का ट्रैवल ही चाहिए. वेज जैसे लेफ्ट और राइट से डायरेक्शन में ट्रैवल होगा अकॉर्डिंग टू दैट वर्कपीस क्लैंप और अनक्लैंप होगा. सो दिस वॉज अ सिंपल टाइप ऑफ क्लैंप. Then power clamps. These are the last clamps of our slides. Power clamps are an alternative to manually operated clamping device. जो भी manually operated clamping devices है उसमें हम जो load apply कर रहे हैं clamp करने के लिए वो उसके लिए हम अगर कोई power mechanism लगा दें वो या तो hydraulic हो या pneumatic हो तो कोई भी ऐसा mechanism लगा देगा तो वो बन जाएगा power clamp. Power clamps operate under hydraulic or pneumatic power. इट इज डिटरमाइंड बाई द टाइप ऑफ पावर सप्लाई. कैसा पावर सप्लाई अब यूज करो अकॉर्डिंग टू वो हाइड्रोलिक या न्यूमेटिक कहलाएगा. द एडवांटेजेस ऑफ दिस पावर क्लैंप्स आर बेटर कंट्रोल ऑफ क्लैंपिंग प्रेशर, लेस वियर ऑन मूविंग पार्ट्स ऑफ द क्लैंप एंड फास्टर ऑपरेटिंग साइकिल. सो यही इसका मेन एडवांटेज है पावर क्लैंप का, कि इसका कंट्रोल ज्यादा रहेगा, क्लैंपिंग प्रेशर भी यूनिफॉर्म रहेगा हर टाइम पे, लेस वियर ऑन मूविंग पार्ट्स रहेगा क्योंकि हाइड्रोलिक यूज हो रही है और वो फास्टरली काम करेगा. द मेन डिसएडवांटेज इज cost, but it can be recovered by high production speed and higher efficiency. इसका main advantage इसका cost है जो ज़्यादा रहता है but वो recovered हो जाएगा high production speed और higher efficiency के through. So these are some figures of power clamps you can see over here. Similar हमने जो previous जितने भी clamps देखे similar वही है पर हम खाली use कर रहे हैं क्या hydraulic और pneumatic force इसको clamp करने के लिए. You can see power operated cylinder is here. When power operated cylinder will be working, so it will apply some force over here in upward direction. So due to this upward direction force, ये जो end है इसका वो नीचे की ओर slide होगा और ये part clamp हो जाएगा. Similar चीज आपको यहाँ पे दिख रही है, right side से कोई force लगा रहा है और ये part clamp हो जाएगा. Similar चीज आपको यहाँ पे दिख रही है कि ये जब भी hydraulic object है वो ऐसे move होगा तब ये जो lever है वो नीचे आएगा और वो उसको clamp कर देगा. Actual figure machine में जो use होती है वो यहाँ पे दिखा हुआ है कि पावर क्लैंप कैसे यूज किया है. यहाँ पे एक छोटा सा ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जिसके ऊपर कुछ ना कुछ काम होने वाला है. यहाँ पे आप देख सकते हो हाइड्रोलिक लाइंस पाइपलाइंस लगाए हुए जिसके थ्रू ये यहाँ पे हाइड्रोलिक प्रेशर अप्लाई करेगा और जॉब को इस साइड से
राइट साइड राइट डायरेक्शन में ये चीज प्रेशर अप्लाई करके इसको क्लैंप करवा रही है. सो अप टू दिस पर्टिकुलर पॉइंट हमने सारे क्लैंप्स के टाइप देख ले. फर्स्ट हमने देखा कि क्लैंपिंग का सिस्टम क्या था. वी हैव सीन द डिस्टेंस और वी हैव सीन द टॉपिक ऑफ क्लैंपिंग सिस्टम. वी हैव डिस्कस द टॉपिक ऑफ क्लैंपिंग सिस्टम. देयर आफ्टर वी हैव सीन सम प्रिंसिपल्स ऑफ क्लैंपिंग सिस्टम कि उसके प्रिंसिपल्स क्या हो गए. चार टाइप के प्रिंसिपल थे अलग अलग टाइप के. फिर उसके बाद हमने देखा कि क्लैंपिंग के अलग अलग टाइप्स कितने होते हैं. तो ऑल द टाइप्स आई हैव ट्राइड टू कवर ऑल द टाइप्स ओवर हियर. सो आई होप यू गॉट द बेटर इन्फॉर्मेशन ओवर हियर. आई होप यू अंडरस्टूड दिस पर्टिकुलर लेक्चर वेरी वेल. थैंक यू सो मच.